इन पंछियों की आवाजें बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले शूबिल जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कोई आतंकवादी आ गया हो। नेक्स्ट लाफिंग कोकाबोरा जब भी अपनी आवाज निकालता है तो लगता है कोई चुड़ैल हंस रही हो। फाइनली लून, अगर आपने जंगल में रात को अकेले ये आवाज सुनी तो आपकी हालत बड़ी ही खराब हो जाएगी।